Hello everyone, welcome to DNA classes and my today's video is about the electrochemical cell. What is electrochemical cell? So a device which converts chemical energy into electric energy through redox reactions is called electrochemical cell. And one example of electrochemical cell is galvanic cell, which is also called voltaic cell. देखिए वो सारी डिवाइसेस जो केमिकल एनर्जी को रेडॉक्स रिएक्शंस के थ्रू इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट कर देती हैं, मतलब उनमें रेडॉक्स रिएक्शन होती है जिसके कारण केमिकल एनर्जी इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है, उन्हें बोला जाता है इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स। और इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स को समझने के लिए हम एग्जाम्पल लेंगे गैल्वेनिक सेल का। सो टुडे आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट द गैल्वेनिक सेल। गैल्वेनिक सेल और वोल्टिक सेल, ये जो नाम लिए गए ये इनके इन्वेंटर्स के ऑनर में लिए गए। गैल्वेनी से लिया गया गैल्वेनिक सेल, और वोल्टा नाम के साइंटिस्ट हुए हैं उन्हीं के ऑनर में इस सेल को बोला जाता है वोल्टिक सेल। तो आज का वीडियो हमारे गैल्वेनिक या वोल्टिक सेल के बारे में। लेट्स टॉक अबाउट द कंस्ट्रक्शन ऑफ अ गैल्वेनिक सेल। ईच गैल्वेनिक सेल इज मेड अप ऑफ टू हाफ पार्ट्स एंड दीज हाफ पार्ट्स आर कॉल्ड हाफ सेल्स। हर एक जो गैल्वेनिक सेल है वो दो हाफ पार्ट्स का बना होता है, और इन हाफ पार्ट्स को ही हाफ सेल्स बोला जाता है। अब इन दो हाफ सेल्स में एक जो हाफ सेल है वो बना होता है जिंक रॉड डिप्ड इन 1 मोलर सॉल्यूशन ऑफ जिंक सल्फेट, एंड जो सेकेंड हाफ सेल है इट इज़ मेड अप ऑफ कॉपर रॉड डिप्ड इन 1 मोलर कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन। इसके अलावा जो अदर पार्ट्स हैं हमारे गैल्वेनिक सेल के, नेक्स्ट पार्ट इज सॉल्ट ब्रिज, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। Another part is metallic wire and voltmeter. So these are the parts of a galvanic cell. Now let's see the construction of a galvanic cell. See, I am having two half cell, first half cell and this is the second half cell. So these are two half parts of galvanic cell. This half cell is made up of zinc rod which is dipped in 1 molar zinc sulfate solution. So this beaker contains 1 molar ZnSO4 aqueous solution in which this zinc rod is present. तो ये जो बीकर है इसमें ZnSO4 का 1 molar aqueous solution फिल किया हुआ है, और ये जो rod है ये zinc rod इसमें dip की हुई है। तो ये बन गया हमारा first half cell. Now the second half cell, this half cell, it is made up of, in galvanic cell it is made up of copper rod. So this red colored rod is copper rod which is dipped in copper sulfate solution. So second half cell is made up of copper rod dipped in 1 molar copper sulfate solution. तो ये हमारा second half cell जिसमें ये copper sulfate का blue solution है, और उसमें हमने ये copper rod को dip किया हुआ है। So these are the two half cells of galvanic cell. Now both the half cells are connected through a U-shaped tube. This U-shaped tube is called salt bridge. So this is salt bridge. Both the electrodes of galvanic cell or half cell are connected through a conducting wire which is connected to a voltmeter. So this is the conducting wire जिसमें हमने बीच में connect किया हुआ है voltmeter, galvanometer, और आप एक bulb भी connect कर सकते हैं to detect the presence of current, flow of current. So this is conducting wire. This is the conducting wire connected to voltmeter. So this is all about the construction, or you can say structure of a galvanic cell. Now the working of galvanic cell means how electricity is generated in a galvanic cell. Galvanic cell में electricity redox reactions के through कैसे generate होती है, ये हम बात करेंगे working of cell में। Zinc sulfate जो होता है इस half cell में, aqueous solution जब इसका बनाया जाता है तो ZnSO4 present होता है Zn ions और SO4 ions के form में। सिमिलरली जो कॉपर सल्फेट है वो एक्वस फॉर्म में प्रेजेंट होता है Cu+2 आयन्स और SO4- माइनस आयन्स के फॉर्म में। मीन्स ये जो इलेक्ट्रोलाइट्स हैं दे आर प्रेजेंट इन द डिसोशिएटेड फॉर्म, इन द फॉर्म ऑफ आयन्स, ZnSO4 इन द फॉर्म ऑफ Zn आयन्स एंड SO4 आयन, वाइल कॉपर सल्फेट इज प्रेजेंट इन द फॉर्म ऑफ कॉपर आयन्स एंड SO4 आयन्स। अब जब इस जिंक सल्फेट के सोल्यूशन में जिंक रॉड डिप की जाती है तो जिंक रॉड पर ऑक्सीडेशन का प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है, और ऑक्सीडेशन के कारण इस रॉड के जो एटम्स हैं वो इलेक्ट्रॉन लूज करके सॉल्यूशन में आना स्टार्ट हो जाते हैं। तो जिंक एटम्स ऑक्सीडाइज होते हैं और जिंक आयन्स के फॉर्म में
इस सॉल्यूशन में आना स्टार्ट हो जाते हैं। बदले में जो दो इलेक्ट्रॉन्स निकलते हैं, हर एटम दो इलेक्ट्रॉन लूज करता है, ये दो इलेक्ट्रॉन्स इसी रॉड पर डिपॉजिट होते जाते हैं। तो जिंक के जो एटम्स हैं वो ऑक्सीडाइज होते हैं और अपने इलेक्ट्रॉन्स इस रॉड पर डिपॉजिट कर देते हैं। एज अ रिजल्ट ये जो रॉड है वो इलेक्ट्रॉन रिच हो जाता है, और क्योंकि इस रॉड पर ऑक्सीडेशन हो रहा है इसीलिए हम जिंक रॉड को एनोड कंसिडर करते हैं, और इलेक्ट्रॉन रिच होने के कारण ये रॉड नेगेटिवली चार्ज हो जाता है। जब ये रॉड इलेक्ट्रॉन रिच हो जाता है तो ये इलेक्ट्रॉन इस रॉड से इस मेटेलिक वायर के थ्रू, कंडक्टिंग वायर के थ्रू कॉपर रॉड की तरफ फ्लो होना स्टार्ट हो जाते हैं। मतलब इस केस में यदि हम बोलें कि इलेक्ट्रॉन का फ्लो किस डायरेक्शन में हो रहा है, तो इलेक्ट्रॉन का फ्लो होता है फ्रॉम जिंक रॉड टू कॉपर रॉड। मीन्स फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन का जो डायरेक्शन होगा दैट इज़ फ्रॉम जिंक रॉड टू कॉपर रॉड। अब इस हाफ सेल में क्या रिएक्शन होगी, इस हाफ सेल में जो कॉपर आयन्स हैं, जो कैटायन्स हैं, वो इन इलेक्ट्रॉन्स को, ये जो फ्लो होके इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पर आए हैं, इन इलेक्ट्रॉन्स को गेन करेंगे और ये कॉपर आयन्स इस रॉड पर कॉपर के फॉर्म में डिपॉजिट हो जाएंगे। तो इस तरीके से क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की गेनिंग हुई है इसलिए यहाँ पर रिडक्शन हुआ है, और कॉपर रॉड पर रिडक्शन होता है इसीलिए हम इसको कैथोड कंसिडर करते हैं। सो कॉपर रॉड विल एक्ट एज कैथोड एंड जिंक रॉड विल एक्ट एज एनोड। जिंक रॉड विल बी नेगेटिवली चार्ज बिकॉज इट इज रिच इन इलेक्ट्रॉन्स एंड इट इज इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट, सो इट इज कंसिडर्ड एज पॉजिटिवली चार्ज कैथोड। सेल वर्किंग के टाइम पर किस टाइप की जो रिएक्शंस हो रही हैं सेल में वो हम देख लेते हैं। सो सेल रिएक्शंस ड्यूरिंग द वर्किंग ऑफ सेल, देखिए एनोड और कैथोड पर दो अलग अलग रिएक्शंस होती हैं। जैसा मैंने आपको पहले बताया कि एनोड पर ऑक्सीडेशन होता है, वो इलेक्ट्रोड जिस पर ऑक्सीडेशन होता है उसी इलेक्ट्रोड को हम एनोड कंसिडर करते हैं, और गैल्वेनिक सेल में जिंक रॉड पर क्योंकि ऑक्सीडेशन होता है इसलिए जिंक रॉड को हम एनोड कंसिडर करते हैं। सो एट एनोड जिंक एटम्स ऑक्सीडाइज, ईच एटम लूजेस टू इलेक्ट्रॉन्स एंड जिंक एटम्स कन्वर्ट हो जाते हैं जिंक आयन्स में, जो कि एक्वस फेज में ट्रांसफ़र हो जाते हैं, मतलब सॉल्यूशन में ट्रांसफ़र हो जाते हैं। ये जो दो इलेक्ट्रॉन ऑक्सीडेशन के टाइम पर रिलीज होते हैं ये इलेक्ट्रॉन्स रॉड पर डिपॉजिट हो जाते हैं, इसलिए हमारा जो जिंक का रॉड है वो नेगेटिवली चार्ज हो जाता है, और इसीलिए एनोड को हम नेगेटिवली चार्ज शो करते हैं इन इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। तो याद रखना है आपने एनोड क्या होगा, किस इलेक्ट्रोड को आप एनोड कहेंगे, जिस पर ऑक्सीडेशन होगा। ओके, द कैथोड रिएक्शन, डेफिनेटली जब एनोड पर ऑक्सीडेशन हो रहा है तो कैथोड पर रिडक्शन होगा। यहाँ पर जो रिडक्शन होगा वो कॉपर आयन्स जो कि एक्वस फॉर्म में प्रेजेंट है, एक्वस सॉल्यूशन में प्रेजेंट है, ये कॉपर आयन्स इलेक्ट्रॉन्स रिसीव करेंगे और रिसीव करके ये कन्वर्ट हो जाएंगे, ये डिपॉजिट हो जाएंगे इलेक्ट्रोड पर। तो क्योंकि यहाँ इलेक्ट्रॉन की गेनिंग हो रही है इसलिए हम इसको रिडक्शन कहेंगे, और ये जो रिएक्शन है जिस इलेक्ट्रोड पर होगी उसको हम कैथोड कंसिडर करेंगे। तो इसीलिए गैल्वेनिक सेल में जो कॉपर रॉड है उसको कैथोड कंसिडर किया जाता है, क्योंकि इस इलेक्ट्रोड पर रिडक्शन रिएक्शन होती है जिसमें कॉपर आयन्स इलेक्ट्रॉन्स गेन करते हैं और रॉड पर डिपॉजिट हो जाते हैं। देखिए गैल्वेनिक सेल के एनोड और कैथोड रिएक्शंस को जब आप ऐड करेंगे तो एनोड पर होने वाली ऑक्सीडेशन और कैथोड पर होने वाली रिडक्शन रिएक्शन से आपको मिलेगी, इनको ऐड करने पर आपको मिलेगी सेल में होने वाली नेट रिएक्शन। तो इन रिएक्शंस को जब आप ऐड करेंगे यू विल गेट द नेट रिएक्शन विच इज़ टेकिंग प्लेस इन गैल्वेनिक सेल। तो नेट रिएक्शन क्या है गैल्वेनिक सेल की, तो Zn प्लस Cu आयन्स गिव्स Zn आयन्स प्लस Cu। मीन्स यहाँ पर जिंक का ऑक्सीडेशन हो रहा है और कॉपर का रिडक्शन हो रहा है। सो दिस इज द नेट रिएक्शन ऑफ गैल्वेनिक सेल। एंड नाउ लेट सी द रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेल। गैल्वेनिक सेल को आप कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, ऐसे बहुत सारे आपको कई बार एग्जाम्पल्स दिए जाएंगे रिएक्शंस के कि एक सेल में फॉलोइंग रिएक्शंस हो रही है, रिप्रेजेंट द सेल। तो ये रिप्रेजेंटेशन आप यदि समझ लेंगे तो आप ऐसा कोई भी सेल जो आपको दिया जाए, कोई भी रिएक्शन आपको दी जाए, आप उसको रिप्रेजेंट कर पाएंगे। मैं गैल्वेनिक सेल जो हमने अभी डिस्कस किया है उसी के लिए ये रिप्रेजेंटेशन बना रही हूँ। सो हाउ वी कैन रिप्रेजेंट अ गैल्वेनिक सेल, तो सबसे पहले एक रूल है कि जब भी हम रिप्रेजेंट करेंगे पहले हम लिखेंगे वो हाफ सेल जिसमें ऑक्सीडेशन हो रहा है या जिसमें जो एनोड को रिप्रेजेंट कर रहा है, और बाद में हम लिखेंगे वो हाफ सेल
जिसमें कि रिडक्शन रिएक्शन हो रही है। तो हमारे गैल्वेनिक सेल में क्योंकि जिंक और ZnSO4 वाला जो हाफ सेल है वहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रहा है, इसलिए उस पार्ट को हम पहले लिखेंगे और उसके बाद जिसमें रिडक्शन हो रहा है उस हाफ सेल को हम बाद में लिखेंगे। देखिए फर्स्ट जो हाफ सेल है जो एज अ एनोड एक्ट कर रहा है, मतलब जहाँ पर ऑक्सीडेशन हो रहा है वहाँ पर क्या हो रहा है, जिंक आयन्स सॉरी जिंक एटम्स जो हैं वो जिंक आयन्स में कन्वर्ट हो रहे हैं। बस आपने इसी तरीके से रिप्रेजेंट कर देना है। तो ये ZnS जो रिप्रेजेंट कर रहा है ये जिंक रॉड को रिप्रेजेंट कर रहा है और ZnIons जो हैं वो एक्वस फेज को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। दोनों फेजेस को सेपरेट करने के लिए हमने एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ की हुई है। ये सिंगल वर्टिकल लाइन इंटरफेज को शो करती है, मीन्स दो डिफरेंट फेजेस की बाउंड्री को ये शो करती है। तो ये हमारा फर्स्ट हाफ सेल बन गया। हाँ, कॉन्सेंट्रेशन हमने यहाँ स्मॉल ब्रैकेट में शो किया हुआ है कि जिंक सल्फेट का जो सोल्यूशन है वो 1 मोलर सोल्यूशन है, तो हमने यहाँ कॉन्सेंट्रेशन स्मॉल ब्रैकेट में रिप्रेजेंट किया हुआ है। ये जो हाफ सेल है ये सेकेंड हाफ सेल से क्योंकि सॉल्ट ब्रिज के थ्रू कनेक्टेड है, तो सॉल्ट ब्रिज को रिप्रेजेंट करने के लिए हमने ये दो वर्टिकल लाइंस बनाई हुई हैं। सो दीज टू वर्टिकल लाइंस रिप्रेजेंट्स टू द सॉल्ट ब्रिज, दिस सिंगल वर्टिकल लाइन रिप्रेजेंट्स टू द बाउंड्री और इंटरफेस। नाउ दीज टू फॉर सॉल्ट ब्रिज। अब सेकेंड हाफ सेल का बात करते हैं जहाँ पर रिडक्शन हो रहा है। रिडक्शन कैसे हो रहा है, कॉपर आयन्स जो हैं वो इलेक्ट्रॉन लेकर कॉपर इलेक्ट्रोड पर डिपॉजिट हो रहे हैं। बस इसी तरीके से आपको यह हाफ सेल रिप्रेजेंट कर देना है। कॉपर आयन्स गेट डिपॉजिटेड ऑन द कॉपर इलेक्ट्रोड। तो कॉपर इलेक्ट्रोड ये CuS कॉपर इलेक्ट्रोड को रिप्रेजेंट कर रहा है और क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है इसलिए ये कैथोड और पॉजिटिवली चार्ज है। यहाँ रिडक्शन हो रहा है इसलिए ये कैथोड है और इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है इसलिए ये पॉजिटिवली चार्ज है। वेयरस यहाँ पर क्योंकि ऑक्सीडेशन हो रहा है, जिंक के जो एटम्स है वो जिंक आयन्स में कन्वर्ट हो रहे हैं बाय डोनेटिंग द इलेक्ट्रॉन, इसलिए जिंक रॉड नेगेटिवली चार्ज है और ऑक्सीडेशन होने के कारण इसको हमने एनोड लिखा हुआ है। ये एक हाफ सेल, ये दूसरा हाफ सेल, इसके कॉन्सेंट्रेशन को भी आप यहाँ स्मॉल ब्रैकेट में 1 मोलर लिख के रिप्रेजेंट कर सकते हैं। दोनों हाफ सेल्स को हमने कनेक्ट किया हुआ है दो वर्टिकल लाइन से जो रिप्रेजेंट कर रही हैं सॉल्ट ब्रिज को। सो आई होप ये रिप्रेजेंटेशन आपको समझ में आया होगा। अब इस रिप्रेजेंटेशन को कैसे आप याद रखेंगे, तो उसके लिए ये मैं आपको ट्रिक दे रही हूँ। आपने इसमें से कोई एक वर्ड याद रखना है, सबसे इजी वर्ड है लोन, LOAN, आपने ये याद रख लेना है। तो यदि आपको ये याद रह जाता है आप रिप्रेजेंटेशन ऑफ एनी सेल बहुत इजीली, एनी इलेक्ट्रोकेमिकल सेल आप बना सकते हैं। तो LOAN स्टैंड्स फॉर लेफ्ट ऑक्सीडेशन, L फॉर लेफ्ट, O फॉर ऑक्सीडेशन, A फॉर एनोड, N फॉर नेगेटिव। लेफ्ट साइड पर आपको ऑक्सीडेशन जिस इलेक्ट्रोड पर होता है उसको रिप्रेजेंट करना है और ऑक्सीडेशन क्योंकि एनोड पर होता है और एनोड कैसा होता है, नेगेटिवली चार्ज होता है। मतलब एक साथ हमने सारी चीज़ें यहाँ पर इंटरकनेक्ट कर दी हैं। लेफ्ट साइड पर रिप्रेजेंट करना है किसे, एनोड को। एनोड कैसा होगा, नेगेटिवली चार्ज होगा और एनोड किसको कंसिडर करोगे, जिस पर ऑक्सीडेशन होगा। तो लोन से आप याद रखेंगे लेफ्ट साइड, लेफ्ट ऑक्सीडेशन, एनोड नेगेटिव। सेकेंड ऐसे ही समझ में आ जाएगा आपको, RRCP मीन्स राइट रिडक्शन कैथोड पॉजिटिव। राइट साइड में आपने रिडक्शन वाला हाफ सेल रिप्रेजेंट करना है, मीन्स आपने कैथोड बनाना है जो कि कैसा होगा, पॉजिटिवली चार्ज होगा। और लास्ट में अब हम बात करेंगे सॉल्ट ब्रिज के बारे में। एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हमारे गैल्वेनिक सेल का है सॉल्ट ब्रिज। सॉल्ट ब्रिज क्या है, तो यू शेप ट्यूब होती है जो कि उल्टी रखी जाती है दो हाफ सेल्स के बीच में। सो इट इज़ अ इन्वर्टेड यू शेप ट्यूब, इट जॉइंस टू हाफ सेल्स, दो हाफ सेल्स को ये कनेक्ट करती है, इसलिए हम इसको ब्रिज बोलते हैं। अब सॉल्ट नाम क्यों लिया गया, बिकॉज इट इज़ फिल्ड विथ अ इनर्ट सॉल्ट, इनर्ट इलेक्ट्रोलाइट इसमें फिल्ड किया जाता है और ये इनर्ट इलेक्ट्रोलाइट जनरली होता है KCl, KNO3 और K2SO4। इन इलेक्ट्रोलाइट्स को जेली फॉर्म में, एक्वस जेली फॉर्म में इस इन्वर्टेड यू ट्यूब में फिल किया जाता है। तो जेली लाइक सब्सटेंस में कन्वर्ट करने के लिए इन इलेक्ट्रोलाइट्स के एक्वस सॉल्यूशन के साथ मिक्स किया जाता है एक सॉलिडिफाइंग एजेंट जो कि या तो अगार अगार होता है या फिर जिलेटिन होता है। तो एक्वस सॉल्यूशन ऑफ KCl और KNO3 और K2SO4 में जब आप अगार अगार या जिलेटिन मिक्स कर देंगे तो ये एक सेमी सॉलिड जेली लाइक सब्सटेंस में चेंज हो जाता है। और उल्टा करने पर हमारा ये जो सॉल्ट ब्रिज है इसमें से ये जो जेली लाइक सब्सटेंस है वो इन इलेक्ट्रोलाइट्स में डाउनवर्ड फ्लो नहीं होता है। तो डाउनवर्ड फ्लो को रोकने के लिए हम क्या करते हैं, इसमें जो भी इलेक्ट्रोलाइट फिल करते हैं उसको सेमी सॉलिड जेली के फॉर्म में फिल कर देते हैं। बाद में इन एंड्स को ग्लास बूल के थ्रू
क्लोज कर दिया जाता है, ताकि जो हमारा ये जो जेली लाइक सब्सटेंस है वो नीचे की तरफ फ्लो होकर इलेक्ट्रोलाइट्स के साथ मिक्स नहीं हो। और अब जल्दी से बात कर लेते हैं सॉल्ट ब्रिज के फंक्शंस के बारे में। सबसे पहली बात तो कि ये दो हाफ सेल्स को कनेक्ट करता है, इसके अलावा ये आयंस के फ्लो को अलाउ करता है, इसके अलावा इलेक्ट्रिकल न्यूट्रैलिटी मेंटेन करने का काम करता है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये सर्किट को कंप्लीट करने का काम करता है। इन द एब्सेंस ऑफ सॉल्ट ब्रिज करंट फ्लो पॉसिबल नहीं हो सकता। तो सॉल्ट ब्रिज कैसे इलेक्ट्रिकल न्यूट्रैलिटी मेंटेन करता है? देखिए, जब एनोड और कैथोड के बीच में इलेक्ट्रॉन का फ्लो स्टार्ट हो जाता है, एज अ रिजल्ट क्या होता है इस सॉल्यूशन में, क्योंकि जिंक आयंस आना स्टार्ट हो जाते हैं, तो जिंक आयंस का कॉन्सेंट्रेशन सल्फेट आयंस के कॉन्सेंट्रेशन से ज़्यादा हो जाता है। एज अ रिजल्ट हमारा ये जो इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशन होगा वो पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा। फेयरस यहाँ पर इलेक्ट्रॉन रिसीव करने के कारण जो कॉपर आयंस हैं वो सॉल्यूशन में से चले जाएंगे, और हमारे सॉल्यूशन में जो कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा हो जाएगा वो सल्फेट आयंस का कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा हो जाएगा। तो एज अ रिजल्ट हमारे इस हाफ सेल में पॉजिटिव आयंस का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है और यहाँ पर नेगेटिव आयंस का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है। इस टाइम पर सॉल्ट ब्रिज क्या करता है, जहाँ पर यदि ये एनोड कंपार्टमेंट है, एनोड हाफ सेल है जिसमें पॉजिटिव आयंस का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है, ये अपोजिट आयन सप्लाई करता है। फॉर एग्जाम्पल, सॉल्ट ब्रिज में यदि KCl है तो ये Cl- माइनस आयंस इस एनोड हाफ सेल को सप्लाई करेगा, वेयरएस ये जो दूसरा हाफ सेल है जिसमें सल्फेट आयंस का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ रहा है, मतलब ये नेगेटिवली चार्ज हो रहा है ये हाफ सेल, तो यहाँ पर हमारा सॉल्ट ब्रिज पॉजिटिव आयन कैटायंस जो कि के प्लस के फॉर्म में होंगे, इसको ये इस कंपार्टमेंट में इस हाफ सेल की तरफ सप्लाई करेगा, जिसके कारण इलेक्ट्रिकल न्यूट्रैलिटी मेंटेन रहेगी और इलेक्ट्रॉन का फ्लो बना रहेगा। तो सॉल्ट ब्रिज की वर्किंग को अब हम कह सकते हैं ना कि ड्यू टू द ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स बिटवीन एनोड एंड कैथोड, मींस फ्रॉम एनोड टू कैथोड जब इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर होते हैं, इसके कारण हमारे एनोड के चारों तरफ नेट पॉजिटिव चार्ज और कैथोड के चारों तरफ नेगेटिव चार्ज डेवलप हो जाता है। सो ड्यू टू द ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम एनोड टू कैथोड देयर इज नेट पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज अराउंड द एनोड एंड कैथोड डेवलप। एज अ रिजल्ट जो करंट फ्लो होगा वो रुक जाएगा। अब सॉल्ट ब्रिज यहाँ पर जो रोल है वो सॉल्ट ब्रिज का है। सॉल्ट ब्रिज इन दिस कंडीशन प्रोवाइड अपोजिट आयंस, मींस एनोड हाफ सेल जो कि पॉजिटिवली चार्ज हो गया है, इस एनोड हाफ सेल्स को हमारा सॉल्ट ब्रिज नेगेटिव आयन मींस एनायन प्रोवाइड करता है और इसके पॉजिटिव चार्ज को कैंसिल कर देता है। सिमिलरली जो कैथोड हाफ सेल है जो कि अब नेगेटिवली चार्ज हो चुका है, इसको हमारा सॉल्ट ब्रिज कैटायंस प्रोवाइड करेगा और इसके नेगेटिव आयंस को न्यूट्रलाइज कर देगा। तो इस तरीके से जो सॉल्ट ब्रिज है वो हाफ सेल्स में इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी को मेंटेन करता है। सो आई होप अब आपको गैल्वेनिक सेल बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। यदि मेरा ये वीडियो यूजफुल लगा हो, मैंने बहुत मेहनत करी है आपको इस गैल्वेनिक सेल को एक्सप्लेन करने के लिए, तो मेरी मेहनत यदि आपको पसंद आई हो, प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए।